कोई फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया मेरे बारे में क्या बोलती है, क्या सोचती है, क्योंकि मैं औरों की तरह किस्मत के भरोसे नहीं हूँ, मेहनत के भरोसे हूँ। और मुझे अपनी मेहनत पर पूरा यकीन है कि आने वाले कुछ सालों के अंदर ये जितने भी बोलने वाले लोग हैं, इनको जवाब मेरी कामयाबी देगी। मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा।